तेरे इश्क का फितूर सा जो छा रहा है दिल पे ये तेरे हुस्न का सितम है जो बन के तीर आ रहा है दिल पे मैं तो वो परवाना था मैं तो वो परवाना था जो तेरी आँखों की छाओ से बुझाता था अपनी प्यास अब बस सताती है तेरे और मेरे एक होने की नाकामियाब आस अक्सूओं में न जो घटा वो तेरे मिलने से सही बेताहाशा महबत एक तरफा ही सही तेरी हर चाल पे हम नजरे बिताय बैठे हैं उन काजल का क्या जो तेरी पलकों की चाओ में है कितने खुशकिस्मत है वो तेरे अस्कूर, कितने खुशकिस्मत है वो तेरे अक्सूर, जिनके दीदार की दुनिया दिवानी है, ये उनके दीदार के से होके निकलते हैं इस किस्म की इस्म बया होती है सिर्फ तेरे जिस्म ऐ घटाएं मुझे अब तू ले चल बहुत दूर जहां खत्म हो उसके इश्क का ये फित्व हो ये बस इश्क नहीं जिनू था मेरा थोड़ा अधूरा पर कुछ तेरा तो कुछ मेरा आसा नहीं होता किसी से इस कदर महबबत करना आसा नहीं होता किसी से इस कदर महबबत करना हर कोई करलेता वर्ना तेरे इस्क का ना जाने ये कैसा किस्म है तेरे इस्क का ना जाने ये कैसा किस्म है हर जर्रे जर्रे में तेरी रूह का जिस्म है अश्या one of my friend who is very close to me he once fall in one-sided love and we all know that what happens in one-sided love breakup and broken hearts and all those things but he shown enough courage that he overcome although he took a lot of time but he overcome so the coming few lines are dedicated to him so the coming two and the coming two and on a single and on a single one so the coming two and on a single one so the coming two and on a single one we are being able to borrow barbers what happened these days that people first go into relationships and they try to fall in love rather we should first fall in love and then we have all these stuff like relationship and all these things so the coming lines are for those who think that they are in love अगर उसके होने से तुम्हे अपने होने का एहसास हो अगर उसके होने से तुम्हे अपने होने का एहसास हो तो शायद यही प्यार है अगर तुम्हारी नींद में सिर्फ और सिर्फ उसका ही हको अगर तुम्हारी नींद में सिर्फ और सिर्फ उसका ही हको तो शायद यही प्यार है अगर उसके आंसू उसके पलकों से निकलने से पहले तुम्हे महसूस हो तो शायद यही प्यार है अगर उसके मुस्कान की वज़े तुम हो और उसके गुस्से की वी वज़े तुम हो तो शायद यही प्यार है अगर उसकी नादानिया तुमें सुकुं पहुचाए और उसका डर्द तुमें उसके और करीब लाए तो शायद यही प्यार है अगर उसका दर्द तुम्हें जगाए और उसकी खुशी तुम्हें सुलाए तो शायद यही प्यार है अगर उसकी बाते तुम्हें चुप कर दे और उसकी यादे तुम्हें बोलने पे मजबूर कर दे तो शायद यही प्यार है और हाँ, अगर तुम सबको भी ऐसा ही कुछ मैसूस होता है, तो हाँ, शायद तुमें भी प्यार है Okay, next, हम सबने प्यार भरी बाते तो कर लिए, सब यहां पे गब में दूबे हैं, लेकन किसी ने उस बंदे का जिक्र नहीं किया जो हमें इस दरिया से पार निकालता है दोस्त यह मारे दोस्ति हैं जो हमें इन गमों से इन कथिनाईयों से पार निकालते हैं So, the coming lines are dedicated to all my friends, I won't take any of their name because they are in a large quantity, one of them is sitting right in front of me एक आग थी मेरे अंदर जो अब बस जलाती हैं मुझे एक आग थी मेरे अंदर जो अब बस जलाती हैं मुझे एक आवाज थी मेरे अंदर जो अब बस दबाती हैं मुझे मैं तो चला था आसमा को जमी से मिलाने मैं तो चला था आसमा को जमी से मिलाने अब बस भटकता हूं भूंड़ते शितिच के अफसान बस एक दोस थी तो है जो खुद तो है टूटा पर टूटे हुए को जोड़े है वो बड़ा उमूठा यह मेरे यारो का कर्ज है मुझ पे जो चुकाना है मुझे भटक जाओंगा लक्ष से पर यह कर्ज चुकाना है मैं ये नहीं कहता कि जा ह़तेली पे लिए बैठा हो तुमारे लिए हर कोई दिवाना है तो परवाना है हुसन का हम तो बस आशिक हैं अपनी दोस्ती के है गुरूर मुझे अपने इन दोस्तों पर यह गुरूर ही तो है जो मुझे बुझने नहीं देता थैंक्टू, थैंक्स अलॉट धुर्ण